इस पापा ने अपनी बेटी को एक नन्हा सा बिल्ली का बच्चा गिफ्ट में दिया, जो पहली ही झलक में दुनिया का सबसे प्यारा जीव लग रहा था। उसकी टांगें भले ही छोटी थीं, लेकिन वो उन्हें बड़ी आसानी से फैलाकर चलता था, बिल्कुल किसी छोटे से एक्रोबेट की तरह। सबसे मजेदार बात ये थी कि उसे बेड पर उछल कूद करना बेहद पसंद था। वो चुपचाप आकर अपनी नन्ही ओनर को नींद से जगा देता, जिससे वो अचानक उठकर रोने लगती। लेकिन सबसे दिल छू लेने वाला पल तब आता जब वो अपनी ओनर के साथ घूमने निकलता। कार की खिड़की के पास बैठकर वो बाहर की दुनिया को मासूम नजरों से देखता रहता, जैसे उसकी छोटी सी आंखों के सामने कोई नई दुनिया खुल रही हो। लेकिन फिर भी किसी ने इस छोटू से बिल्ली को लाइक नहीं किया।